अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अश्हदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अश्हदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अश्हदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह अश्हदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह Hayya 'ala s-salah Hayya 'ala al-falah Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Assalamu alaikum warahmatullahi أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج جن صحابہ کا میں ذکر کروں گا ان میں سے ایک ہیں حضرت سعید بن زید. سعید کے والد کا نام زید بن عمر اور والدہ کا نام فاطمہ بنت باجہ تھا. ان کا تعلق قبیلہ عدی بن کعب بن لوئی سے تھا. سعید بن زید کی کنیت ابو العاور تھی جبکہ بعض نے ابو ثور میں بیان کی ہے. ان کا قد لمبا، رنگ گندمی اور بال گھنے تھے. یہ حضرت عمر بن خطاب کے چچا داد بھائی تھے. ان کا شجرہ نسب چوتھی پشت پر نفیل پر جا کر حضرت عمر سے ملتا ہے، جبکہ آٹھویں پشت پر کعب بن لوئی پر جا کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے. حضرت سعید کی بہن عاتقہ کی شادی حضرت عمر سے، اور حضرت عمر کی بہن فاطمہ کی شادی حضرت سعید سے ہوئی تھی، اور یہ وہی بہن ہے جو حضرت عمر کے قبول اسلام کا باعث بھی بنی. حضرت سعید کے والد زید بن عمر زمانہ جاہلیت میں ایک خدا کی عبادت کیا کرتے تھے اور حضرت ابراہیم کے دین کی تلاش کیا کرتے تھے، اور کہا کرتے تھے کہ جو ابراہیم کا معبود ہے وہی میرا معبود ہے، اور جو ابراہیم کا دین ہے وہی میرا دین ہے. اس زمانے میں بھی موائد موجود تھے. بعض بچے بھی سوال کر دیتے ہیں کہ اسلام سے پہلے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کس کیا دین تھا، کس کی عبادت کرتے تھے. تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو سب سے بڑھ کر موائد تھے اور ایک خدا کی عبادت خود کیا کرتے تھے. زید بن عمر ہر قسم کے فسق و فجور ورز کے مشرقین کے ذریعہ سے بھی اجتناب کرتے تھے. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی ملاقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل ہوئی، جس کی تفصیل صحیح بخاری میں یوں بیان ہوئی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زید بن عمر بن نفیل سے بلدہ مقام کے نیچے ملے، بیشتر اس کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی اتری تھی، یعنی آن سلم کے دعوی نبوت سے پہلے کی بات ہے. بلدہ یہ مکے سے مغرب کی طرف ایک وادی کا نام ہے، مکے کی طرف جاتے ہوئے تنیم کے راستے میں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دسترخوان رکھا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے سے انکار کر دیا. زید نے کہا کہ میں بھی اس سے نہیں کھایا کرتا جو تم اپنے تھانوں میں ذبح کرتے ہو، اور میں صرف وہی کھاتا ہوں جس پر اللہ کا نام لیا جائے. آن صلی اللہ علیہ وسلم نے اس احتیاط کے تقاضے کے تحت نہیں کھایا کہ غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیے گئے چیزیں. اس پر زید نے بھی کہا کہ میں بھی غیر اللہ کے نام پر ذبح کی چیزیں نہیں کھاتا.
फिर आगे चलती है रवायत के, और जैद बिन अमर कुरैश की कुर्बानियों को मायूब समझा करते थे और कहते थे कि बकरी को भी अल्लाह ताला ने पैदा किया और आसमान से उसके लिए पानी बरसाया और ज़मीन से उसके लिए चारा उगाया, फिर तुमको अल्लाह के सिवा औरों के नाम पर ज़िबा करते, तुम इसको अल्लाह के सिवा औरों के नाम पर ज़िबा करते हो, यानी इस गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबा करने को बुरा मनाया करते थे और इसको बहुत बड़ा गुनाह समझते थे। ज़ैद बिन अम्र कुफ्र शिर्क से मुतनफ़र हुए तो उन्होंने हक़ की तलाश में दूर दराज ममालिक का सफ़र किया। उनके सफ़र के मुतालिक सही बुखारी की एक और रवायत में यूं बयान हुआ है, इब्न उमर रवायत करते हैं कि ज़ैद बिन अम्र बिन नुफैल शाम के मुल्क की तरफ दीन के मुतालिक दरियाफ्त करने के लिए गए ताकि उसकी पैरवी करें, चुनाचे वो एक यहूदी आलम से मिले जिससे उन्होंने उनके दीन के मुतालिक पूछा। उन्होंने कहा कि मुझे बताएं, शायद मैं तुम्हारा दीन इख्तियार कर लूं, यहूदी आलम से पूछा। तो उसने कहा कि हमारे मज़हब पर ना होना, ये तो बिगड़ चुका है, वरना तुम भी गज़ब इलाही से अपना हिस्सा लोगे। ज़ैद ने कहा, मैं तो अल्लाह के गज़ब से भाग रहा हूँ और मैं तो अल्लाह की नाराज़गी को कभी बर्दाश्त नहीं करूँगा, और मैं इसकी ताकत कहाँ रखता हूँ। फिर उन्होंने पूछा, क्या तुम मुझे इसके अलावा किसी दीन का पता देते हो? उसने कहा यहूदी आलम ने कि मैं तो यही जानता हूँ कि इंसान हनीफ हो। ज़ैद ने कहा, हनीफ क्या होता है? उसने कहा कि इब्राहिम का दीन, ना वो यहूदी थे ना नसरानी, और वो सिर्फ अल्लाह की परस्तिश करते थे। फिर ज़ैद वहाँ से निकले और नसारा के एक आलम से मिले, उससे भी यही जिक्र किया। उसने कहा कि तुम हमारे मज़हब पर कभी ना होना, वरना तुम अल्लाह की लानत से अपना हिस्सा लोगे। ज़ैद ने कहा कि मैं अल्लाह की लानत से भाग रहा हूँ, और मैं अल्लाह की लानत और ना उसके गज़ब बर्दाश्त कर सकता हूँ, और मुझे ये ताकत ही कहाँ है? क्या तुम मुझे किसी और दीन का पता देते हो? उसने कहा कि मैं यही जानता हूँ कि इंसान हनीफ हो। ज़ैद ने पूछा, ये हनीफ क्या होता है? उसने कहा, इब्राहिम का दीन, ना वो यहूदी थे ना नसरानी, और सिर्फ अल्लाह की इबादत करते थे। जब ज़ैद ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक उनकी राय देखी तो वहाँ से वो निकले। जब बाहर मैदान में आए तो उन्होंने अपने दोनों हाथ उठाए और कहा, ऐ मेरे अल्लाह, मैं ये इकरार करता हूँ कि मैं हज़रत इब्राहिम के दीन पर हूँ। ज़ैद बिन अमर ने हज़रत रसूलुल्लाह का ज़माना पाया मगर आपकी बेसत से पहले वफात पा गए थे। अमर बिन रबिया बयान करते हैं कि ज़ैद बिन अमर दीन की तलाश में रहे और उन्होंने नसरानियत और यहूदियत और बुतों और पत्थरों की परस्तिश से कराहत का इज़हार किया, और उन्होंने अपनी कौम से इख्तलाफ़ किया और उनके बुतों और जिनकी उनके आबा व अजदाद इबादत किया करते थे उनको छोड़ देने का इज़हार किया, और ना ही वो इनका ज़बिया खाते थे। एक बार उन्होंने मुझे कहा कि ऐ आमिर, देखो मुझे अपनी कौम से इख्तलाफ है, मैं इब्राहिमी मिल्लत की पैरवी करने वाला हूँ, और जिसकी वो इबादत किया करते थे यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और इसके बाद इस्माइल की इत्तिबा करता हूँ जो इसी कबीले की तरफ नमाज पढ़ते थे, इसी किबले की तरफ नमाज पढ़ते थे, और मैं इस्माइल की नस्ल से एक नबी का मुंतज़िर हूँ, लेकिन यूँ मालूम होता है कि मुझे उसका ज़माना नसीब नहीं होगा कि उसकी तस्दीक करूँ और उस पर ईमान लाऊँ और गवाही दूँ कि वो सच्चा नबी है। ऐ आमिर, अगर तुम उस नबी का ज़माना पाओ तो उसे मेरा सलाम कहना। आमिर कहते हैं कि जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर हुआ तो मैं मुसलमान हो गया, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ैद बिन अमर का पैगाम दिया और सलाम अर्ज़ किया। हुज़ूर ने सलाम का जवाब दिया
और उनके लिए रहमत की दुआ की और फरमाया मैंने उसको जन्नत में इस तरह देखा कि वो अपने दामन को समेट रहा था। ज़ैद बिन अमर को अपने वाहिद होने पर नहायत फख्र था। हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर ज़माना जाहिलियत का एक वाक़या बयान करती हैं कि मैंने ज़ैद बिन अमर बिन नुफ़ैल को देखा कि काबे से अपनी पीठ लगाए खड़े हैं, ये कह रहे थे कि ऐ कुरैश के लोगों, अल्लाह की कसम तुम में से कोई भी मेरे सिवा इब्राहिम के दीन पर नहीं है। और ज़ैद बेटियों को ज़िंदा नहीं गाड़ते थे, जो अरबों की बात लोगों कबीलों की रस्म थी, बेटियों को ज़िंदा गाड़ देते थे, वो नहीं गाड़ते थे, बल्कि जो शख्स अपनी बेटी मारना चाहता था उनको पता लगता तो उसे कहते कि उसे ना मारो, इसे ना मारो, मैं इसका खर्च और ख़ुराक तुम्हारी जगह मुहैया करूँगा। चुनाचे वो उसको ले लेते, जब वो जवान हो जाती तो उसके बाप से कहते कि अगर तुम चाहो तो मैं उसे तुम्हारे सुपुर्द किए देता हूँ, और अगर चाहो तो मैं इसके सब काम पूरे कर दूँगा, यानी शादी वगैरह का खर्चे भी पूरी कर दूँगा। एक दूसरी रवायत में हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर बयान करती हैं, पहली रवायत बुखारी की थी और दूसरी तारीख की उस्तुल गाबा की है। हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर बयान करती हैं कि मैंने ज़ैद बिन अमर बिन नुफ़ैल को काबा से पीठ लगाए हुए खड़े देखा, वो कह रहे थे कि ऐ कुरैश के लोगों, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में ज़ैद की जान है कि मेरे सिवा तुम में से किसी ने भी इब्राहिम के दीन पर सही नहीं पर सुबह नहीं की। वो कहा करते थे कि ऐ अल्लाह, काश कि मैं तेरी इबादत का पसंदीदा तरीक जानता तो मैं उसी तरीक तरह तेरी इबादत करता, लेकिन मैं उससे वाकिफ नहीं हूँ। फिर वो अपनी हथेली पर सजदा करते। सईद बिन मुसैब से मरवी है कि ज़ैद बिन अमर की वफ़ात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत से 5 साल कबल हुई। उस वक्त कुरैश खाना काबा की तामीर कर रहे थे, जब वो फौत हुए तो ये कह रहे थे कि मैं दीन इब्राहिम पर हूँ। ये जिक्र सईद बिन ज़ैद के हो रहा था, उसके ज़िम्मे उनके वालिद का जिक्र ज़िम्नन आ गया, और बेटे को भी जो मुकाम मिला इस्लाम में और फिर बाप की जो नेकियाँ थीं उसकी वजह से ये भी तारीख में महफूज हो गया, और इसलिए मैंने यहाँ बयान भी कर दिया क्योंकि ये रवायतें बुखारी में भी मिलती हैं। बहरहाल अब सईद बिन ज़ैद का मुकाया ज़िक्र करता हूँ। एक मरतबा हज़रत सईद बिन ज़ैद और हज़रत उमर बिन ख़ताब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और आपसे ज़ैद बिन अमर के मुतलिक दरियाफ्त किया, यानी हज़रत सईद के वालिद के बारे में। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ज़ैद बिन अमर की मग़फ़रत करे और उन पर रहम करे, उनकी मौत दीन इब्राहिम पर हुई। इसके बाद जब भी मुसलमान ज़ैद बिन अमर का जिक्र करते तो उनके लिए रहमत और मग़फ़रत की दुआ करते। एक दूसरी रवायत में है कि जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़ैद बिन अमर के मुतलिक पूछा गया तो आपने फरमाया वो क़यामत के दिन अकेले एक उम्मत के बराबर उठाए जाएंगे। जैसा कि पहले जिक्र हो चुका है कि सईद बिन ज़ैद हज़रत उमर के बहनोई थे और सईद बिन ज़ैद की हमशीरा आतका बिन्त ज़ैद हज़रत उमर के अक़द में आई थी। सईद बिन ज़ैद और उनकी बीवी हज़रत फ़ातिमा बिन्त ख़ताब अवाइल इस्लाम में मुसलमान हो गए थे, शुरू में ही हो गए थे मुसलमान। ये आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दार अरकम में दाखिल होने से पहले ईमान ले आए थे, और हज़रत सईद की अहलिया, जैसे पहले मैं जिक्र कर चुका हूँ, हज़रत उमर के इस्लाम लाने का सबब बनी थी। इसकी तफसील तो हज़रत ख़बाब बिन अर्थ के जिक्र में बयान हो चुकी है पिछली दफ़ा से, लेकिन बहरहाल यहाँ क्योंकि सईद का हवाला भी है इसलिए कुछ बयान कर देता हूँ मुख्तसरन।
حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نصیر خاتم النبیین میں لکھا ہے کہ حضرت حمزہ کو اسلام لائے ابھی صرف چند دن گزرے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک اور خوشی کا موقع دکھایا، اور حضرت عمر بھی جو اسلام کے شدید مخالف تھے وہ مسلمان ہو گئے۔ حضرت عمر میں سختی کا مادہ تھا، مگر تو تھا پہلے ہی تھا، فطرت میں ہی تھا ان کے، لیکن اسلام کی عداوت نے، دشمنی نے اسے اور بھی زیادہ کر دیا تھا۔ چنانچہ اسلام سے قبل غریب اور کمزور مسلمانوں کو ان کے اسلام لانے کی وجہ سے بہت زیادہ تکلیف دیا کرتے تھے۔ ایک دن ان کو خیال آیا کہ ان کو میں تکلیفیں دیتا رہتا ہوں، یہ لوگ تو باز نہیں آتے اور ان میں مہمان پہ پکے ہیں، تو کیوں نہ اس فتنہ کے بانی کو قتل ختم کر دیا جائے۔ اس نیت سے گھر سے نکلے، ہاتھ میں لنگی تلوار تھی، راستے میں ایک شخص ملا، اس نے کہا عمر بڑے غصے میں تلوار لنگی لے کے کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا آج میں محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تمام کرنے جا رہا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ پہلے اپنے گھر کی خبر تو لو، تمہاری بہن اور بہنوئی بھی مسلمان ہو چکے ہیں۔ اس پہ حضرت عمر فوراً اپنا رخ پلٹا اور اپنی بہن کے گھر کی طرف چلے گئے۔ جو گھر کے قریب پہنچے تو اندر سے قرآن کریم کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی، خباب بن ارتھ بڑی خوش لہانی سے وہ پڑھ رہے تھے۔ یہ آواز سن کے حضرت عمر کا غصہ اور بڑھ گیا، جلدی سے ایک دم دروازہ کھول کے گھر میں داخل ہوئے۔ بہرحال اس آہٹ سے خباب تو فوراً کہیں چھپ گئے، کوئی چھپنے کی جگہ تھی، کوئی پردہ یا کسی جگہ، اور فاطمہ نے جو ان کی بہن تھیں انہوں نے فوری طور پر قرآن شریف کے اوراق بھی ادھر ادھر چھپا دیے۔ حضرت عمر نے اس پہ کہا حضرت فاطمہ سے اور حضرت سعید تھے کہ سنا ہے تم لوگ اپنے دین سے پھر گئے ہو، اور یہ کہہ کے اپنے بنوئی سعید بن زید سے لپٹ گئے مارنے کے لیے۔ فاطمہ بیچ میں آ گئیں اپنے خامد کو بچانے کے لیے، لیکن اس وقت جو ان کا حملہ تھا زمر کا ایسا تھا کہ بس فاطمہ بھی اس کی زد میں آ گئیں اور ان کو اور زخمی بھی ہو گئیں۔ بہرحال زخم ہونے کے بعد فاطمہ کی جرت بڑھی، انہوں نے بڑے جوش سے کہا کہ ہاں عمر ہم مسلمان ہو گئے ہیں، جو تمہارے سے ہو سکتا کر لو، لیکن ہم اسلام کو نہیں چھوڑیں گے۔ بہرحال بہن کا یہ جرت مندانہ اور دلیرانہ کلام سنا، یہ بات سنی تو آنکھ اٹھا کے اوپر دیکھا جب حضرت عمر نے، تو دیکھا کہ بہن بھی خون و خون ہوئی ہے، اس کو بھی ایسی چوٹ لگی تھی، خون بہ رہا تھا چہرے سے۔ اس نظارے کا حضرت عمر کے پر ایک طبیعت بڑا اثر ہوا، اور فوراً انہوں نے کہا اچھا مجھے اپنا وہ کلام تو دکھاؤ جو تم لوگ پڑھ رہے تھے۔ فاطمہ نے کہا اس طرح نہیں، کیونکہ تم ان اوراق کو ضائع کر دو گے۔ عمر نے جواب دیا کہ نہیں نہیں کرتا، واپس کر دوں گا۔ تو اس پر اس فاطمہ نے کہا پھر بھی اس طرح نہیں دکھایا جا سکتا، پہلے تم جا کے غسل کر لو پھر دیکھنا۔ چنانچہ جب غسل کر کے فارغ ہوئے تو حضرت فاطمہ نے قرآن کریم کے وہ اوراق نکال کر ان کے سامنے رکھ دیے۔ انہوں نے اٹھا کے دیکھا تو سورہ طٰہٰ کی یہ آیات تھیں، ابتدائی آیات تھیں، اور حضرت عمر بڑی مروب دل کے ساتھ انہیں پڑھنے لگے، اور جب پڑھنا شروع کیا تو فطرت سعید تھی، حضرت وسلم کی دعا بھی تھی، اور ہر ہر لفظ ان کے دل میں اترتا گیا۔ اور پڑھتے پڑھتے جب اس آیت پر پہنچے، یہ دو آیات ہیں کہ اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ
लिजिक्री इन सात आतियत अकादो उखफीहा लितुजा कुल्ल नफ्सिन बिमा तसा। यानी मैं ही इस दुनिया का वाहिद खालिक व मालिक हूँ, मेरे सिवा और कोई काबिल परस्तिश नहीं, बस तुम्हें चाहिए कि सिर्फ मेरी ही इबादत करो और मेरी ही याद के लिए अपनी दुआओं को वक्फ कर दो। देखो मौत घड़ी जल्द आने वाली है, मगर हम इसके वक्त को मख्फी रखे हुए हैं ताकि हर शख्स अपने किए का सच्चा बदला पा सके। जब हज़रत उमर ने यह आयत पढ़ी तो गोया उनकी आँख खुल गई और बेख्तियार होकर बोले, कैसा अजीब कलाम, कैसा पाक कलाम है। ख़बाब ने जब ये अल्फाज सुने, छुपे हुए थे, वो फौरन बाहर निकल आए और खुदा का शुक्र अदा किया और फिर उन्होंने कहा कि ये जो तुम तब्दीली पैदा हुई है ये रसूलुल्लाह की दुआ का नतीजा है, क्योंकि खुदा की कसम अभी कल ही मैंने आपको ये दुआ करते सुना था कि या अल्लाह तो उमर इब्न खताब या अमर बिन हिशाम यानी अबू जहल में से कोई एक ज़रूर इस्लाम को अदा कर दे। और हज़रत उमर ने इस बात पर हज़रत ख़ुबाब से कहा कि मुझे अभी आन सलम का पता बताओ, कहाँ है वो। और तलवार भी उन्होंने आम में नहीं डाली, उसी तरह खींची हुई थी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ज़माने में दारे अरकम में होते थे, चौंचे ख़ुबाब ने उन्हें वहाँ का पता बता दिया। हज़रत उमर वहाँ गए, दरवाजे पर पहुँच के ज़ोर से दस्तक दी। साहबा ने दरवाजे की दराड़ से देखा तो देखा कि हज़रत उमर नंगी तलवार लिए खड़े हैं, और ये देखकर दरवाज़ा खोलने में तामुल किया। आन रसल ने फरमाया दरवाज़ा खोल दो। हज़रत हमज़ा ने भी कहा, हज़रत हमज़ा ही वहाँ मौजूद थे, कि दरवाज़ा खोल दो, अगर तो नेक इरादे से आया तो बेहतर है, वरना अगर बद इरादा हुआ तो इसी की तलवार से इसका सर उड़ा दूंगा। दरवाज़ा खोला गया, हज़रत उमर नंगी तलवार लिए अंदर दाखिल हुए। आन सल ने फरमाया उमर किस इरादे से आए हो। पल्लू पकड़ खींचा आपका हज़रत उमर का। उमर ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह मैं मुसलमान होने आया हूँ। आन सल ने ये अल्फाज सुने तो खुशी से अल्लाह अकबर का, और साथ ही साहबा ने लिखा है कि इस ज़ोर से अल्लाह अकबर का नारा बुलंद किया कि मक्के की पहाड़ियाँ भी गूंज उठी। तो ये हज़रत सईद थे जो हज़रत उमर के भी इस्लाम लाने का ज़रिया बने। हज़रत सईद बिन ज़ैद अवलीन मुहाजरीन में से थे, मदीना पहुंचकर हज़रत रिफा बिन अब्दुल मुंज़िर के यहाँ ठहरे, जो हज़रत अबू लुबाबा के भाई थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुआखात हज़रत राफ़े बिन मालिक से, जबकि एक रवायत के मुताबिक हज़रत उबाई बिन काब से करवाई। हज़रत सईद बिन ज़ैद ग़ज़वे बदर में शामिल नहीं हो सके थे, ताहम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें माल गनीमत में से हिस्सा दिया था, और इसी वजह से मैं भी इन सबको सहाबा को जिनको किसी न किसी सूरत में आन सल्लम ने शामिल हुए थे या आन सल्लम के इरशाद के मुताबिक उनको किसी रंग में भी हिस्सा देकर शामिल फरमाया, उनको बदरी सहाबा में शुमार किया जा रहा है। इनकी जंग में बदर में ना शामिल होने की वजह हज़रत अला बिन उबैदुल्ला के ज़िक्र में बयान हो चुकी है, ताहम यहाँ भी बयान करना ज़रूरी है, इसलिए बयान कर देता हूँ। सैद हज़रत वैसे भी दो तीन महीने गुजर गए हैं उसको, और यहाँ ये ज़रूरी भी है यहाँ बयान करना। बहरहाल हज़रत सईद बिन ज़ैद की जंग बदर में शरीक न होने की वजह जो बयान की गई है ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के काफ़िले की शाम से रवानगी का
اندازہ فرمایا تو آپ نے مدینہ سے اپنی روانگی سے 10 روز پہلے حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور حضرت سعید بن زید کو قافلے کی خبر رسانی کے لیے بھیجا. یہ دونوں اور آ پہنچے جگہ ایک, وہیں ٹھہرے رہے یہاں تک کہ قافلہ ان کے پاس سے گزرا. اور آج جو ہے بحیرہ احمر پر واقع ایک پڑاؤ ہے جہاں سے حجاز اور شام کے درمیان چلنے والے قافلے گزرتے تھے. بہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت اللہ اور حضرت سعید کے واپس آنے سے پہلے ہی یہ خبر معلوم ہو گئی کہ وہ قافلہ تو وہاں سے گزر کے چلا گیا, اس طرف آنے کا ارادہ نہیں ہے. آپ نے اپنے صحابہ کو بلایا اور قریش کے قافلے قصد سے روانہ ہوئے, مگر قافلہ ساحل کے ساتھ اس وقت وہ ادھر آنے کے بجائے یہ ہے کہ قافلہ جب گزر گیا تو ابھی صحیح حالات کی خبر تو نہیں تھی, لیکن یہ بہرحال عام سنوں کو خبر پہنچ گئی کہ یہ قافلہ وہاں سے گزر گیا ہے. اس پر آپ نے صحابہ کو بلایا اور قافلے کے قصد سے روانہ ہوئے, مگر قافلہ ساحل کے ساتھ راستے سے تیزی سے نکل گیا اور تلاش کرنے والوں سے بچنے کے لیے دن رات چلتا رہا. قافلے والوں نے بھی اپنا راستہ بدل لیا, وہ ادھر ٹکراؤ نہیں ہوا, اس طرف جہاں جس راستے سے ان کی توقع تھی آنے کی وہاں سے نہیں گزرا بلکہ ایک چکر کاٹ کے ساحل کی طرف چلا گیا. حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور حضرت سعید بن زید مدینہ کے لیے روانہ ہوئے اس کے بعد تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قافلے کی خبر دیں. ان دونوں کو آپ کی غزوہ بدر کے لیے روانگی کا علم نہیں تھا. یہ مدینہ اس دن پہنچے جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر میں قریش کے لشکر سے مقابلہ کیا تھا. یہ دونوں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے ہونے کے لیے مدینہ سے روانہ ہوئے اور آپ کی بدر سے واپسی پر تربان میں ملے. تربان مدینہ سے 19 میل کے فاصلے پر ایک وادی ہے جس میں کثرت سے میٹھے پانی کے کنویں ہیں. غزوہ بدر کے لیے جاتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں قیام فرمایا تھا. یہ قافلہ دوسرا تھا جو تجارتی قافلہ نہیں, ادھر سے نکل گیا, لیکن جو حملہ کرنے والا یا ایک جو فوج ایک آئی تھی حملہ کرنے کے لیے مکے سے وہ دوسری تھی, وہ لوگ بدر کے مقام پر جن کی مٹ گھیڑ ہوئی. لیکن بہرحال آن صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے نکلے تھے کہ اس قافلے کو دیکھیں کہ ان کی نیت کیا ہے, یہ نہیں پتہ تھا کہ ایک فوج بھی آ رہی ہے. بہرحال آگے ذکر یہ ہے کہ حضرت طلحہ اور حضرت سعید جنگ میں شامل نہ ہوئے, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے مالی غنیمت میں سے ان کو حصہ عطا فرمایا اور یہ دونوں بدر میں شاملین قرار دیے گئے. حضرت سعید بن زید عشرہ مبشرہ یعنی ان 10 خوش نصیب صحابہ میں سے ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اسی دنیا میں جنت کی خوشخبری ملی. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف بیان کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر, عمر, عثمان, علی, طلحہ, زبیر, عبد الرحمٰن بن عوف, سعد بن ابی وقاص, سعید بن زید اور ابو عبیدہ بن جراح میں سے ایک ایک کا نام لے کر فرمایا یہ جنتی ہیں. سعید بن زید بیان کرتے ہیں کہ میں 9 لوگوں کے بارے میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ وہ جنتی ہیں, اور اگر میں 10ویں کے بارے میں بھی یہی کہوں گواہی دوں تو گناہ گار نہیں ہوں گا. کہا گیا وہ کیسے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حراء پہاڑ پر تھے تو وہ ہلنے لگا. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ٹھہرا رہے اے حراء, یقین تجھ پر ایک نبی یا صدیق یا شہید ہے. کسی نے پوچھا وہ 10 جنتی لوگ کون ہیں؟ حضرت سعید بن زید نے کہا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر, عمر, عثمان, علی,
तलहा, जुबैर, साद और अब्दुलरहमान बिन औफ हैं। और कहा गया कि दसवां कौन है, तो सईद बिन जैद ने कहा वो मैं। सईद बिन जुबैर बिन बयान करते हैं कि हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, हज़रत तलहा, हज़रत जुबैर, हज़रत साद, हज़रत अब्दुलरहमान और हज़रत सईद बिन जैद मैदान जंग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे होते, यानी आपका दिफा करते, और नमाज में आपके पीछे खड़े होते। हकीम बिन मोहम्मद अपने वाले से रिवायत करते हैं कि उन्होंने हज़रत सईद बिन जैद की अंगूठी में कुरान करीम की आयत लिखी हुई देखी। हज़रत उमर के दौरे खिलाफत में शाम के मार्के में जब बाकायदा फ़ौज कशी हुई तो हज़रत सईद बिन जैद हज़रत अबू उबैदा के मतहत पैदल फ़ौज की अफसरी पर मुतय्यन हुए। दमिश्क की के मुहासरे और यरमूक की फैसला कुन जंग में नुमाया शुजात और जांबाजी के साथ शरीक रहे। जंग के दौरान हज़रत सईद बिन जैद को दमिश्क की गवर्नरी पर मामूर किया गया, लेकिन उन्होंने हज़रत उबैदा को लिखा, अबू उबैदा को लिखा कि मैं ऐसा नहीं कर सकता कि आप लोग जिहाद करें और मैं इससे महरूम रहूं, इसलिए ख़त पहुंचते ही मेरी जगह पर किसी और को भेज दें और मैं जल्द से जल्द आपके पास पहुंचता हूं। चुनाचे हज़रत अबू उबैदा ने मजबूरन यजीद बिन अबू सुफियान को भिजवा दिया और हज़रत सईद बिन जैद दोबारा जंग में शामिल हो गए। तो सईद बिन जैद के सामने बहुत से इनकलाबात बरपा हुए, पीसियों खाना जंगियाँ पेश आईं, और गो वो अपने जोदो इत्तेका के बायस इन झगड़ों से हमेशा किनारा कश रहे, ताहम जिसकी नस्बत जो राय रखते थे उसको आज़ादी के साथ जाहिर करने में तामुल भी नहीं करते थे। हज़रत उस्मान शहीद हुए तो वो अमूमन कूफा की मस्जिद ने फरमाया करते थे कि तुम लोगों ने उस्मान के साथ जो सलूक किया इससे अगर ओहद पहाड़ मुतज़लज़ल हो जाए तो कुछ अजर नहीं। इसी तरह एक रोज़ कूफा की जामिया मस्जिद में मुगीरा बिन शोबा ने हज़रत अली की शान में बुरा भला कहा तो सईद बिन जैद ने फरमाया, ए मुगीरा बिन शोब, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि ये 10 जन्नत में होंगे और उनमें से एक हज़रत अली भी थे। हज़रत सईद बिन जैद मुस्तजाब दावात थे। एक मरतबा उन पर ज़मीन पर कब्ज़ा करने का इल्ज़ाम लगाया गया, जिसकी तफसील इस तरह है कि हज़रत सईद बिन जैद की ज़मीन के साथ मुल्का ज़मीन एक खातून अरवा बिनते उवैस की थी। उसने हज़रत मुआविया की तरफ से मुकर्रर करदा मदीना पर गवर्नर मरवान बिन हकम के पास शिकायत की कि सईद ने जुल्म से मेरी ज़मीन पर कब्ज़ा कर लिया है। मरवान ने तहकीक के लिए आदमी कर किए तो सईद ने उन्हें जवाब दिया कि तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सुनने के बाद जुल्म कर सकता हूँ कि जो जुल्म की राह से एक बालिश ज़मीन भी गसब करेगा क़यामत के दिन सातों ज़मीनें उसके गले का तौक होंगी। इसके बाद उन्होंने कहा, ऐ खुदा, अगर अरवा झूठ बोलती है तो इसको उस वक्त तक मौत न दे जब तक उसकी नज़र न जाती रहे और उसकी कब्र उसके घर का कुआं न बने। चुनांचे लिखा है कि अरवा पहले बसारत की नेमत से महरूम हुई, फिर एक रोज़ चलते हुए अपने ही घर के कुएं में गिरकर मर गई। इसके बाद ये मुहावरा बन गया और अहले मदीना ये कहने लगे कि आमाक अल्लाह कमा आमा अरवा, कि अल्लाह तुझे उसी तरह अंधा करे जिस तरह उसने अरवा को अंधा किया था। सईद बिन जैद ने 50 या 51 हिजरी में तकरीबन 70 बरस की उम्र में जुमे के दिन वफात पाई। बाद रवायत के मुताबिक वफात के वक्त उनकी उम्र 70 साल थी। 70 साल से मुतजावज़ थी, ज़्यादा थी। नवाह मदीना में बमुकाम अकीक उनका मुस्तकिल मस्कन था और अकीक जज़ीरा अरब में उस नाम की कई वादियाँ हैं, इनमें सबसे अहम मदीना की वादी अकीक है। जो मदीना के जनूब मगरिब से शुमाल मशरक़ तक फैली हुई है और इसमें मदीना मुनव्वरा की सारी वादियाँ आकर शामिल हो जाती हैं। बहरहाल
حضرت عبداللہ بن عمر جمعہ کی تیاری کر رہے تھے جب انہوں نے سعید کی وفات کی خبر سنی تو وہ جمعے پہ نہیں گئے بلکہ اسی وقت عقیق کی طرف روانہ ہو گئے. حضرت سعد بن ابی وقاص نے غسل دیا اور ان کی نعش مبارک لوگ کندھوں پر رکھ کر مدینہ لائے. پھر حضرت عبداللہ بن عمر نے نماز جنازہ پڑھائی اور مدینہ میں ان کی تدفین ہوئی. ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت عبداللہ بن عمر نے حضرت سعید بن زید کی وفات کی خبر سنی تو وہ جمعہ پر جانے کی تیاری کر رہے تھے لیکن جمعہ پر نہ گئے اور ان کی طرف گئے اور انہوں نے غسل دیا, خوشبو لگائی اور ان کی نماز جنازہ پڑھائی. جبکہ عائشہ بنت سعد بیان کرتی ہیں کہ حضرت سعید بن زید کو حضرت سعد بن وقاص نے غسل دیا اور خوشبو لگائی, پھر گھر آئے اور خود بھی غسل کیا. پھر جب گھر سے باہر نکلے تو کہا کہ حضرت سعید بن زید کو غسل دینے کی وجہ سے غسل نہیں کیا بلکہ گرمی کی وجہ سے میں نے غسل کیا ہے. حضرت سعید بن زید کی نماز جنازہ حضرت عبداللہ بن عمر نے پڑھائی. حضرت سعد بن ابی وقاص اور عبداللہ بن عمر دونوں قبر میں اترے, یعنی لحد کو اندر نعش کو اندر رکھنے کے لیے لحد میں. حضرت سعید بن زید نے مختلف اوقات میں 10 شادیاں کیں اور ان بیویوں سے 13 لڑکے اور 19 لڑکیاں ان کے پیدا ہوئیں. اگلا ذکر ہے, مختصر کچھ کر دیتا ہوں اس کا. حضرت عبداللہ عبدالرحمٰن بن عوف. حضرت عبدالرحمٰن بن عوف کا نام زمانہ جاہلیت میں عبد امر تھا اور دوسری روایت کے مطابق عبد القعبہ تھا. اسلام لانے کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نام بدل کر عبد الرحمٰن رکھ دیا. ان کا تعلق قبیلہ بنو زہرہ بن کلاب سے تھا. سہلہ بنت عاصم بیان کرتی ہیں کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف سفید خوبصورت آنکھوں والے, لمبی پلکوں, لمبے ناک والے تھے. سامنے کے اوپر والے دانت میں سے کچلی والے دانت لمبے تھے. کانوں کے نیچے تک بال تھے. گردن لمبی, ہتھیلیاں مضبوط اور انگلیاں موٹی تھیں. ابراہیم بن سعد اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت عبد الرحمٰن دراز قد, سفید رنگ جس میں سرخی کی آمیزش تھی خوب روح, نرم جلد والے تھے, خضاب نہیں لگاتے تھے. ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پاؤں سے لنگڑے تھے کیونکہ یہ لنگڑاہٹ آخری عہد کے بعد ہوئی کیونکہ عہد کے میدان میں رائے آنکھ میں زخمی ہوئے تھے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف ان 10 اصحاب میں شامل تھے جن کو ان کی زندگی میں ہی جنت کی بشارت مل گئی تھی. آپ ان اصحاب شورا کے 6 افراد میں سے ایک ہیں جن کو حضرت عمر نے خلافت کے انتخاب کے لیے مقرر فرمایا. اور ان افراد کے بارے میں حضرت عمر نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کے وقت ان سب سے راضی تھے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف عام الفیل کے 10 سال بعد پیدا ہوئے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف ان قلیل افراد میں سے تھے جنہوں نے زمانہ جاہلیت میں بھی شراب کو اپنے اوپر حرام کیا ہوا تھا. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف ابتدائی 8 اسلام لانے والوں میں سے تھے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دار ارقم کو تبلیغی مرکز بنایا تو آپ اس سے بھی پہلے حضرت ابوبکر کی تبلیغ سے اسلام قبول کر چکے تھے. حضرت عبد الرحمٰن بن عوف حبشہ کی طرف جانے والی دونوں ہجرتوں میں شامل تھے. صحیح بخاری میں روایت ہے کہ حضرت عبد الرحمٰن بن عوف بیان کرتے ہیں, جب ہم مدینہ آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور سعد بن ربیع کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا. تو سعد بن ربیع نے کہا کہ میں انصار میں سے زیادہ مالدار ہوں. یہ سعد بن ربیع کے ذکر میں بھی روایت آ چکی ہے لیکن بہرحال یہاں بھی ذکر کرتا ہوں. سو میں تقسیم کر کے نصف مال آپ کو دے دیتا ہوں اور میری دو بیویوں میں سے جو آپ پسند کریں میں آپ کے لیے اسے دستبردار ہو جاؤں گا. جب اس کی عدت گزر جائے تو اس سے آپ نکاح کر لیں. یہ سن کر حضرت عبد الرحمٰن نے حضرت سعد سے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اہل اور مال میں آپ کے لیے برکت رکھتے, مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں. کیا یہاں کوئی بازار ہے جس میں تجارت ہوتی ہو؟ حضرت سعد نے بتایا کہ کینقا کا بازار ہے. حضرت عبد الرحمٰن یہ معلوم کر کے صبح سویرے وہاں گئے, وہاں کاروبار کیا
और उन्होंने वहाँ पनीर और घी मुनाफे के तौर पर बचाया और उसे लेकर हज़रत साद के घर वालों के पास वापस पहुँचे। फिर इसी तरह हर सुबह अब वहाँ बाज़ार में जाते और कारोबार करते रहे और मुनाफा कमाते रहे। अभी कुछ अर्सा गुजरा था, हज़रत अब्दुर्रहमान आए और उन पर ज़ाफ़रान का निशान था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या तुमने शादी कर ली है? अर्ज़ किया, जी हाँ। आपने फरमाया, किससे? उन्होंने कहा कि अंसार की औरत से। फरमाया, कितना महर दिया है? अर्ज़ किया, एक गुठली के बराबर सोना, या कहा सोने की गुठली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वलीमा भी करो, खा एक बकरी का ही सही। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ बयान करते हैं कि मैंने अपने आप को इस हालत में भी देखा कि अगर मैं कोई पत्थर भी उठाता तो उम्मीद करता कि नीचे सोना या चांदी मिलेगी, यानी अल्लाह ताला ने तजारत में इतनी बरकत रखती थी। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ ग़ज़वा बदर, उहद समेत तमाम ग़ज़वात में आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शरीक रहे। जंग बदर का एक वाक़या बयान करते हुए हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि मैं बदर की लड़ाई में सफ़ में खड़ा था कि मैंने अपने बाएँ नज़र डाली तो क्या देखता हूँ कि दो अंसारी लड़के हैं, इनकी उम्रें छोटी हैं। मैंने आरज़ू की कि काश मैं ऐसे लोगों के दरमियान होता जो इनसे ज़्यादा जवान और तनोमंद होते। इतने में उनमें से एक ने मुझे हाथ से दबाकर पूछा कि चचा, क्या अबू जहल को पहचानते हो? मैंने कहा हाँ। नतीजे तुम्हें इससे क्या काम है? उसने कहा कि मुझे बताया गया कि वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियाँ देता है, और उस ज़ात की कसम है जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर मैं इसको देख पाऊँ तो मेरी आँख से उसकी आँख जुदा ना होगी जब तक हम दोनों में से वो ना मर जाए जिसकी मुद्दत पहले मुकद्दर है। मुझे इससे बड़ा तजुब हुआ, अब्दुर्रहमान कहते हैं। फिर दूसरे ने मुझे हाथ से दबाया, उसने भी मुझे इसी तरह पूछा। अभी थोड़ा अर्सा गुजरा होगा कि मैंने अबू जहल को लोगों में चक्कर लगाते देखा। मैंने कहा, देखो ये है वो तुम्हारा दाती जिसके मतलब तुमने मुझसे दरियाफ़्त किया था। ये सुनते ही वो दोनों जल्दी से अपनी तलवारें लिए उसकी तरफ लपके और उसे इतना मारा कि उसको जान से मार डाला, और फिर लौट कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आपको खबर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम में से किसने उसको मारा है? दोनों ने कहा, मैंने इसको मारा है। आपने पूछा, क्या तुमने अपनी तलवारें पहुंचकर साफ़ कर ली हैं? उन्होंने कहा, नहीं, आपने तलवारों को देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम दोनों ने ही उसको मारा है। उसका सामान गनीमत मुआज़ बिन अमर बिन जमू को मिलेगा, और इन दोनों का नाम मुआज़ था, मुआज़ बिन अफरा और मुआज़ बिन अमर बिन जमू। ये बुखारी की रवायत है। अबू जहल के कत्ल के सिलसिले में ये वजाहत पहले भी हो चुकी है, दोबारा बयान कर देता हूँ कि बाद रवायात में है कि अफरा के दो बेटों मोबिज़ और मुआज़ ने अबू जहल को मौत के करीब पहुँचा दिया था, और बाद में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने इसका सर तनसजदा किया था। इमाम इब्ने हजर ने इस एहतमाल का इजहार किया है कि मुआज़ बिन अमर और मुआज़ बिन अफरा के बाद मुआविज़ बिन अफरा ने भी उस पर वार किया होगा। ये भी शरह बुखारी में फतह अल-बारी में लिखा है। इस वाक़े को बयान करते हुए हज़रत मुस्लिम रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, उन्होंने इस तरह बयान फरमाया है कि अबू जहल, जो मक्के के तमाम घरानों का सरदार और कुफार की फ़ौज का कमांडर था, जब बदर की जंग के मौके पर वो फ़ौज की तरतीब कर रहा था, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ जैसा तजर्बाकार जनरल कहता है कि मैंने अपने दाएं बाएं दो अंसारी लड़कों को देखा जो 15-15 साल की उम्र के थे। मैंने उनको देख कर कहा कि आज दिल की हसरत निकालने का मौका नहीं। बदकिस्मती से मेरे इर्द गिर्द ना तजर्बाकार बच्चे और वो भी अंसारी बच्चे खड़े हैं जिनको जंग से कोई मुनासिबत ही नहीं। मुस्लिम लिखते हैं कि अब्दुर्रहमान कहते हैं कि मैं इसी उधेड़ बुन में था कि दाएं तरफ से मेरे पहलू में कोनी लगी। मैंने समझा कि दाएं तरफ का बच्चा कुछ कहना चाहता है। मैंने उसकी तरफ अपना मुंह मोड़ा। उसने कहा, चचा तेरा झुक कर बात सुनो, मैं आपके कान में एक बात कहना चाहता हूँ ताकि मेरा साथी इस बात को सुन ले। वो कहते हैं, जब मैंने अपना कान उसकी तरफ किया झुकाया तो उसने कहा, चचा वो अबू जहल कौन सा है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कदर दुख दिया करता था? चचा मेरा दिल चाहता है कि मैं उसको मारूं। वो कहते हैं कि मैं भी उसकी बात
ठीक है, अभी इसकी बात ये ख़त्म नहीं हुई थी कि मेरे बाएं पहलू में कौन ही लगी, और मैंने अपने बाएं तरफ के बच्चे की तरफ झुक किया, और उस बाएं तरफ वाले बच्चे ने भी यही कहा कि चचा वो अबू जहल कौन सा है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना दुख दिया करता था, मेरा दिल चाहता है कि मैं आज उसको मारूँ। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ कहते हैं, बावजूद तजुर्बाकार सिपाही होने के मेरे दिल में ये ख्याल भी नहीं आ सकता था कि अबू जहल जो फ़ौज का कमांडर था, जो तजुर्बाकार था, सिपाहियों के हलके में खड़ा था, उसको मैं मार सकता हूँ। मैंने उंगली उठाई और एक ही वक्त में उन दोनों लड़कों को बताया कि वो सामने जो शख्स खोद पहने ज़रा में छुपा हुआ खड़ा है, जिसके सामने मजबूत और बहादुर जनरल नंगी तलवारें अपने हाथों में लिए खड़े हैं, वो अबू जहल है। मेरा मतलब ये था कि मैं उनको बताऊं कि तुम्हारे जैसे नातजर्बाकार बच्चों के इख्तियार से ये बात बाहर है, मगर वो कहते हैं, अब्दुर्रहमान कहते हैं कि मैं ये उंगली जो इशारा कर रही थी अभी नीचे नहीं झुकी थी, कि जैसे बास चिड़िया पर हमला करता है उसी तरह वो दोनों अंसारी बच्चे कुफार की सफ़ों को चीरते हुए अबू जहल की तरफ दौड़ना शुरू हुए। अबू जहल के आगे इकरमा उसका बेटा खड़ा था, जो बड़ा बहादुर और तजुर्बाकार जनरल था, मगर ये अंसारी बच्चे इस तेज़ी से गए कि किसी को वहमो गुमान भी ना हो सकता था कि किस मकसद के लिए ये आगे बढ़ रहे हैं, और देखते देखते अबू जहल पर हमला करके कुफार की सफ़ों को चीरते हुए ऐन पहरेदारों तक जा पहुँचे। जो हमला करने के लिए अबू जहल पर हमला करने के लिए कुफार की सफ़ों को चीरते हुए ऐन पहरेदारों तक जा पहुँचे। नंगी तलवारें अपने हाथ में लिए जो पहरेदार खड़े थे वो वक्त पर अपनी तलवारें भी नीचे न ला सके, सिर्फ एक पहरेदार की तलवार नीचे झुक सकी और एक अंसारी लड़के का बाजू कट गया। मगर जिनको जान देना आसान मालूम होता है तो होता था, उनके लिए बाजू का कटना क्या रोक बन सकता था। जिस तरह पहाड़ पर से पत्थर गिरता है उसी तरह वो दोनों लड़के पहरेदारों पर दबाव डालते हुए अबू जहल पर जा गिरे, और जंग शुरू होने से पहले ही कुफार की के कमांडर को जा गिराया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि मैं जंग के आखिरी वक्त में वहाँ पहुँचा जहाँ अबू जहल जान कुंदनी की हालत में पड़ा हुआ था। मैंने कहा, सुनाओ क्या हाल है? उसने कहा, मर रहा हूँ, पर हसरत से मर रहा हूँ, क्योंकि मरना तो कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन अफसोस ये है कि दिल की हसरत निकालने से पहले अंसार के दो छोकरों ने मुझे मार गिराया। मक्के के लोग अंसार को बहुत हकीर समझा करते थे, इसलिए उसने अफसोस के साथ इसका जिक्र किया और कहा, यही हसरत है जो अपने दिल में लिए मर रहा हूँ कि अंसार के दो छोकरों ने मुझे मार डाला। फिर वो उनसे कहने लगा कि मैं इस कदर शदीद तकलीफ़ में हूँ। अब्दुल्ला बिन मसूद को कहा अबू जहल ने कि मैं बड़ी शदीद तकलीफ़ में हूँ, तो मुझे ये एहसान करोगे मेरे पे, अगर तलवार के एक वार से मेरा ख़ात्मा कर दो, मगर देखना मेरी गर्दन ज़रा लंबी काटना, कि जरनेल की अलामत यह होती है कि उसकी गर्दन लंबी काटी जाती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसकी ये बात तो मान ली कि मुझे कत्ल कर दो और इस दुख से बचा लो, मगर उन्होंने थोड़ी के पास से उसकी गर्दन को काटा, गोया मरते वक्त उसकी ये हसरत भी पूरी ना हुई कि उसकी गर्दन लंबी काटी जाए। कुर्बानियों के ज़िमन में ये जिक्र कि किस तरह बच्चों में भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क और मोहब्बत थी, और किस तरह आपके दुश्मन से वो बदला लेना चाहते थे, इस ज़िमन में मुस्लिम महमूद ने यह वाक़ बयान किया है। यह वाक़ पहले भी एक दो दफ़ा बयान हो चुका है, लेकिन बहरहाल ये कुर्बानियाँ थीं, ये मोहब्बत थी और ये इश्क था उन सब का हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जिसकी वजह से उनको अपनी जानों की परवाह नहीं थी। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का जिक्र जो है बाकी इंशाल्लाह आइंदा करूँगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.